हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप कि आप सभी ठीक होंगे, घर पर रहें, सुरक्षित रहें और अपना ध्यान रखें। आज हम पढ़ेंगे करंट अफेयर्स के बारे में। सबसे पहले हम ये बताएं कि हालात कोरोना के बारे में कुछ चर्चा करते हैं कि हालात हद से ज़्यादा बदतर होते जा रहे हैं, दिन प्रतिदिन बिगड़ते जा रहे हैं। तो आप अपने घर पर रहें, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार वालों को ध्यान रखें और बाहर ना निकलें। नियमित रूप से हाथ धोते रहें, मास्क का उपयोग करें और दूरी बनाए रखें, क्योंकि हमें चिंता है आपकी, इसलिए हम आपको समझा रहे हैं। और जब आप मेरी बात को समझेंगे ना, जब आप मेरी बात को समझेंगे, समझ जाएंगे मेरी बात को, जब आप मेरी बात को समझेंगे तभी तो बदलेंगे हालात। जब आप मेरी बात को नहीं समझेंगे तो हालात कैसे सुधरेंगे। तो आपको वह समझना चाहिए और अपने परिवार वालों को बताना चाहिए। सेफ रहें, ध्यान रखें अपना, घर से बाहर ना निकलें। तो आज हम करंट अफेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं। क्या सच में हो रही हैं 5G से मौतें? क्या सच में हो रही हैं मौतें? तो सबसे पहले हमारा टॉपिक है, हम आज यहाँ डिस्कस करेंगे कि 5G जो टेक्नोलॉजी है, तो सुना है कि 5G टेक्नोलॉजी से बहुत सारे वर्ड्स हैं तो उनकी भी डेथ हो रही है और कोरोना स्प्रेड हो रहा है। सबसे पहले तो कोरोना स्प्रेड हो रहा है। कोविड एक तरीके का क्या है, कोविड एक तरीके का स्कैम है। तो ये भी सुना है, ये भी सामने आया है कि कोविड स्कैम से मतलब क्या है कि स्प्रेड हो रहा है ये। और मेनली क्या है, हाँ, और सेकेंडरी ये भी सुना है कि क्या वर्ड्स की डेथ हो रही है। तो सबसे पहले क्या है कि बर्ड्स की डेथ, 5G टेक्नोलॉजी। तो आपको याद होगा, आपने सुना होगा, आपको याद होगा, एक मूवी आई थी रोबोट, ऐश्वर्या राय थी उसमें। और सेकंड जो मूवी आई थी वो थी रोबोट 2.0 अक्षय कुमार की। और थर्ड जो मूवी आई थी वो थी रॉबर। ठीक है, तो ये मूवी, हमें लगता है ये आपने इन मूवियों के नाम सुने होंगे और देखा भी होगा। अगर तीन नहीं तो एक मूवी तो आपने पक्का ही 100% देखी होगी। तो इस मूवी के अंदर क्या दिखाया गया था, क्या बताया गया था इस मूवी से। तो इस मूवी के अंदर बताया गया था कि जो अक्षय कुमार की 2.0 रोबोट 2.0 मूवी थी, उस मूवी के अंदर बताया गया था कि टेक्नोलॉजी का यूज किस तरीके से करते हैं, टेक्नोलॉजी का यूज कैसे करते हैं, किस प्रकार से करते हैं, किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले मेन क्या था, अब हम अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। तो हमारा ये टॉपिक है कि 5G की वजह से क्या है, वर्ड्स की डेथ हो रही है और कोरोना स्प्रेड हो रहा है, कोविड स्प्रेड हो रहा है। तो 5G की वजह से बर्ड्स की डेथ हो रही है। ये जो बर्ड्स है ना, ये कैसे वर्ड्स हैं, माइग्रेटरी वर्ड्स हैं। माइग्रेटरी वर्ड्स एग्जाम्पल देंगे, फ्लेमिंग बर्ड्स। फ्लेमिंग बर्ड्स जो है माइग्रेटरी वर्ड्स हैं। ये जो माइग्रेट्स, अक्षय कुमार की जो 2.0 रोबोट मूवी थी, उसमें यही दिखाया गया था कि हम टेक्नोलॉजी का यूज कैसे करते हैं, किस प्रकार किया जाता है, जो 5G टेक्नोलॉजी को डेवलप किस प्रकार किया जाता है और जो टावर्स हैं वो कैसे लगाए जाते हैं। तो मेनली क्या था उसमें, जो टावर्स लगाए जाते हैं ना, तो उसमें टावर्स में क्या होता है, जो रेडियंस मिलते हैं, जो रेडियंस जो बीप्स रेडियंस मिलता है, फिर क्या होता है उनसे बीप्स निकलती हैं। बीप्स निकलने से क्या होता है, फिर वो टकराती हैं एक दूसरे से। जब वो टकराती हैं तो पक्षी यानी कि बर्ड्स की डेथ होती है ना। तो मेन क्या है कि जो भी आपने इसको मतलब जो डेथ हो गई, इसको मतलब जो वर्ड्स की डेथ हुई, पूरी जो प्रोसेस हुई, रेडियंस निकली, वेव्स फिर टकराव हुआ, फिर बर्ड्स की डेथ हुई, तो इसको हम कहेंगे कॉन्फ्रेंसी थ्योरी से मतलब क्या है, आपने बचपन में पढ़ा होगा, आपने पढ़ी होगी, ये बुक शेक्सपियर की बुक है जूलियस सीजर, इसके बारे में सुना होगा और पढ़ा भी होगा। तो उसमें कॉन्फ्रेंशियल वर्ड का बहुत अच्छे से उसके बारे में डिस्क्राइब किया गया है। तो मेन
क्या है कि आपने जो सुना है कि वर्ड्स की डेथ, तो हम आपको बताएंगे कि जो 2018 था, 2018 में तो 5G टेक्नोलॉजी नहीं थी ना, 2018 में 5G टेक्नोलॉजी। पर 2018 में करीबन 300 पक्षी जो किन्हें स्टॉलन वर्ड्स के नाम से जाने जाते थे, वो 300 पक्षी स्टॉलन वर्ड्स क्या हुआ था, उनकी डेथ हो गई थी। 2018 में था क्या 5G? अभी बोल रहे हैं लोग कि भैया 5G की वजह से ना वर्ड्स की डेथ हो रही है, 5G की वजह से कोरोना स्प्रेड हो रहा है। बट ऐसा है क्या? तो 2018 में 5G था क्या? नहीं था ना। तो 2018 में करीबन 300 पक्षियों की डेथ हो गई थी, वर्ड्स की डेथ हुई थी। कौन से वर्ड्स थे? स्टॉलन वर्ड्स थे, उनके नाम से जाना जाता है, उनकी डेथ हुई थी। तो सबसे क्या है कि जो 5G टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए करने के लिए किया जा रहा है, क्या किया जा रहा है 5G टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए? सिंपल सी बात है, जो डेटा है ना उसे क्या है, डेटा को स्पीडली क्या किया जा रहा है, जो स्पीड से डेटा ट्रांसफर करते हैं ना, समझ रहे हो? जो 5G टेक्नोलॉजी है उसमें जो डेटा है, तो डेटा मतलब 5G टेक्नोलॉजी को डेवलप क्यों किया जा रहा है, मेन वजह क्या है इसकी, मेन पॉइंट क्या है, क्यों इसको डेवलप कर रहे हैं हम लोग, क्यों इसको डेवलप करने के बारे में बात हो रही है? वरना 4G था हमारे पास, 3G था हमारे पास, 5G डेवलप क्यों कर रहे हैं? तो 5G डेवलप इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जो डेटा है उसको हम इजीली और स्पीडली ट्रांसफर कर सकें। तो जैसे बात आती है कि इंडियन आर्मी, जो हमारी इंडियन आर्मी है, उनका भी यही कहना था कि जो हमारा डेटा है उसे हम क्या है कि फॉरवर्ड कर सकें, स्पीडली फॉरवर्ड कर सकें डेटा को। तो हम क्या करेंगे कि 5G का, इंडियन आर्मी ने कहा है कि 5G का निर्माण होना चाहिए, 5G का डेवलप होना चाहिए, हम उसे विकसित करेंगे 5G को। इंडियन आर्मी ने भी ये बात कही है। अगर हमें आप ये बताओ, जो हमारे देश की इंडियन आर्मी है वो क्या कभी गलत राह दिखाएगी हमें, या वो गलत सोचेगी, या वो ये सोचेगी कि नहीं हमें ऐसी चीज़ करनी चाहिए इससे हमारे सारे पक्षियों की डेथ हो जाए? नहीं ना, वो तो कभी गलत नहीं करेगी ना। तो जो हमारी इंडियन आर्मी है उसका भी ये कहना है कि डाटा को फास्ट फॉरवर्ड करने के लिए 5G टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे और उसे हम विकसित करेंगे, डेवलप करेंगे। किसने कहा? इंडियन आर्मी ने कहा है, ठीक है ना। तो ऐसा अगर होता, वर्ड्स की डेथ होती, कोरोना स्प्रेड होता, वो अपने देश के लिए यार गलत कोई सोच सकता है क्या? कैसे? और कोरोना स्प्रेड हो रहा, कोरोना एक स्कैम है इस तरीके का कोविड एक तरीके का स्कैम है। और मेन वजह ये नहीं है 5G नहीं है, 5G की वजह से कोविड स्प्रेड नहीं हो रहा, 5G की वजह से बर्ड्स की डेथ नहीं हो रही। अब हम इस बात को मान लेते हैं, ठीक है, मैंने मान लिया कि 5G की वजह से डेथ नहीं हो रही बर्ड्स की, बट बर्ड्स की डेथ हो रही है ना, तो क्यों हो रही है बर्ड्स की डेथ, ये भी बताइए हमें। जैसे मैंने बोला तो भाई आप तो यही बोलोगे, या हमें आप ये भी बताएं फिर कि बर्ड्स की डेथ हो क्यों रही है। तो हम आपको ये बताते हैं कि बर्ड्स की डेथ क्यों हो रही है। जो 5G टेक्नोलॉजी है, तो उसमें क्या है, सेम टावर्स का यूज किया जा रहा है। सेम टावर्स यानी कि जैसे जो हमारी 4G में टावर्स लगे हुए थे, 3G में थे, वही टावर्स का यूज किया जा रहा है। कोई अलग से टावर नहीं लगाए जा रहे हैं 5G के लिए, कोई अलग से रेडियंस नहीं मिल रहा है, अलग से वेव नहीं निकल रही है। जो हमारे 4G में था, जो हमारे 3G में था, उसके ही वेव्स निकल रही हैं। तो अगर उसकी निकल रही हैं तो भैया, तो फ्रेंड्स ये बताएं हमें, 4G तो पहले था ना, 3G भी था पहले, तो पहले डेथ क्यों नहीं? तो इस बात हमें आपको बताना नहीं है, बताने की ज़रूरत नहीं पड़ रही होगी। अब आप खुद समझदार हैं, इतना तो आप खुद समझ सकते हैं कि जब 4G जो टावर थे उससे भी तो डेथ होनी चाहिए थी ना बर्ड्स की, बट नहीं हुई। तो आप समझ सकते हैं कि 5G से होगी डेथ या नहीं होगी। तो मेन क्या था इसमें,
कि जैसे जो हमारे टावर्स लगे हुए हैं 4G के या 3G के, और अब टावर्स वाली जगह को क्या है, वैसे भी बहुत स्टॉल होते हैं, तो उनमें क्या होता है कि लाइटिंग सिस्टम ज़्यादा होता है, लाइट्स ज़्यादा से ज़्यादा लगाई जाती हैं, और उसके टावर्स के एरिया में, आसपास के एरिया में भी लाइटिंग सिस्टम ज़्यादा होता है, लाइट्स ज़्यादा से ज़्यादा लगाई जाती है, क्योंकि दूर से ही पता चले कि यहाँ एक टावर है, और मेन के वहाँ पे एक आदमी भी पोस्टेड किया जाता है कि वो वहाँ की देखभाल करे जिससे कोई प्रॉब्लम्स ना हो। तो फिर क्या होता है, तो क्या होता है कि जो टावर्स लगे होते हैं हमारे, तो मतलब दूर से इंसान को समझ में आ जाता है लाइटिंग सिस्टम ज़्यादा होता है कि यहाँ टावर्स हैं, टावर्स लगे हुए हैं। तो फिर क्या है कि जैसे हमारे जो बर्ड्स हैं वो उड़ते उड़ते तो अपना कर रहे हैं, तो वो उड़ रहे हैं, उड़ते उड़ते उस टावर वाले एरिया में पहुंचते हैं, टावर्स के जैसे ही समीप पहुंचते हैं, तो क्या होता है, जो वहाँ लाइटिंग सिस्टम ज़्यादा होता है, जो लाइट्स ज़्यादा लगी होती हैं, तो क्या होता है कि बर्ड्स की आइज पे इफेक्ट पड़ता है, जो बर्ड हैं उनकी आइज पे पड़ेगा ना, तो जो लाइट है वो उसकी आइज पे पड़ेगा, तो वो क्या करता है, बर्ड्स क्या करती है कि वो अपना जो आइज है वो सेट कर लेती है। तो आपने भी देखा होगा, सपोज दैट जैसे आप कहीं जा रहे हैं और आपके ऊपर जैसे भी कोई भी कार वगैरह की जैसे आपके ऊपर लाइट, आपकी आइज पे लाइटिंग आए, तो फिर आप क्या करते हैं, ऐसे करते हैं ना, सेट कर लेते हैं अपनी आइज। हाँ, तो मेन क्या होता है कि जो पक्षी होते हैं, जो बर्ड्स होते हैं, उनके ऊपर जैसे उनकी आइज पे मतलब लाइट्स जा रही हैं, तो क्या करेंगे, वो सेट करेंगे, तो वो जैसे ही सेट करते हैं ऐसे, अब मेन क्या होता है, उन्होंने करी सेट और वो नीचे गिरे, है ना। अपना तो ऐसा नहीं होता, अपन तो खड़े हैं, फिर बंद कर ली, फिर थोड़ी देर में खोल के आगे चलते बने, लेकिन उनका वो उड़ रहे हैं, अब उड़ रहे हैं, जैसे उन्होंने अपनी आंखें बंद करी, वो नीचे आ गिरे। तो मेन क्या होता है, रेडिएशंस होता है, तो उनकी ना जो मतलब टकराव हो जाता है, उनके बीच जो वेव्स निकलती हैं उसके बीच उनका टकराव होता है, टकराव होने से वो अपने आँख ऐसे आइज को सेट करती हैं, और सेट करने से वो नीचे गिर जाती है, और नीचे गिरने से उनकी डेथ हो जाती है। वैसे आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि उनकी डेथ क्यों होती है। लेकिन ये जो बर्ड्स होते हैं ना, इनको एक डायरेक्शन की ज़रूरत होती है, क्योंकि इनके पास तो गूगल मैप नहीं होता है ना, इनके पास तो कोई मैप नहीं है ना। जैसे हम आप तो भाई मैप का यूज कर लेते हैं, हाँ, वो तो कोई मैप का यूज नहीं कर पाते हैं ना, वो तो अब चले जा रहे हैं। अब भाई उन्हें पता हो कि नहीं इधर टावर है, तो हम इस वाले एरिया में ना जाके दूसरे वाले एरिया से निकल लेंगे या यहाँ से निकल जाएंगे, बट उन्हें तो पता नहीं है ना कि यहाँ टावर है, तो वो उस एरिया से निकलते हैं। जैसे ही वो लाइटिंग बढ़ती है, वेरिएशन, फिर क्या होता है, वेव्स निकलते हैं, टकराव होता है, लाइट्स उनकी आइज पे पड़ती हैं, वो आइज को सेट करते हैं, आइज को सेट किया तो उड़े नहीं तो फिर नीचे गिरे तो डेथ हो गई। सिंपल सा मोटो आपको समझ आ गया होगा कि बर्ड्स की डेथ क्यों हो रही है, क्योंकि उनके पास कोई गूगल मैप नहीं है, उनके पास कोई मैप्स नहीं है, उन्हें ये पता नहीं है कि हमें यहाँ जाने पे हमारे साथ ऐसा होगा, हम मर जाएंगे, नीचे गिर जाएंगे, इस वजह से डेथ हो रही है, वो हमने आपको समझा दिया। अब आती है बात कि कोविड स्प्रेड हो रहा है 5G से। ऐसा नहीं है, कोविड 5G से स्प्रेड नहीं हो रहा है। WHO ने अपनी एक थीम भी जारी कर दी है, गाइडलाइन भी जारी कर दी है, और उन्होंने मतलब बताया इस बारे में कि 5G से कोई दिन प्रॉब्लम्स नहीं है, बट ये है कि संपूर्ण लॉकडाउन नहीं हो रहा है, कहीं पर लॉकडाउन है, कहीं पर नहीं है, और लोग सख्ती से उसके नियम का पालन नहीं कर रहे हैं, घर से बाहर निकल रहे हैं। इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग घर पर रहें, सुरक्षित रहें, और अपना ध्यान रखें और साथ में अपने परिवार वालों का ध्यान रखें। जब आप समझेंगे मेरी बात, तभी तो बदलेंगे हालात। तो आप सुरक्षित रहें। आई होप कि आपको मुझे लगता है कि आपको ये समझ आ गया होगा कि 5G से वर्ड्स की डेथ नहीं हो रही है, 5G से कोविड स्प्रेड नहीं हो रहा है। थैंक यू फ्रेंड्स।